1997 पैसिफिक ओशन के बीच रिकॉर्ड होती है एक ऐसी साउंड जो किसी ने कभी नहीं सुनी थी। इस साउंड का नाम था द ब्लू। इतनी पावरफुल कि 5000 किलोमीटर दूर तक सेंसर्स ने इसे कैप्चर किया। साइंटिस्ट्स कंफ्यूज्ड, क्या यह कोई सी मॉन्स्टर था? क्या कोई अननोन क्रीचर डीप ओशन में छुपा है? लोगों ने इसे क्थुलू, एक मिथिकल सी गॉड, से जोड़ दिया। बाद में पता चला यह साउंड किसी क्रीचर का नहीं बल्कि एक अंडर वाटर ग्लेशियर के टूटने का था। पर अगर एक ग्लेशियर की साउंड इतनी स्कैरी हो सकती है तो सोचो ओशन के असली मॉन्स्टर्स कैसे होंगे। ऐसे ही माइंड ब्लोइंग फैक्ट्स के लिए फॉलो करना मत भूलना।